गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, वेलकम इन ऑनलाइन क्लासेस। टुडे आवर टॉपिक इज पावर एंड फंक्शंस ऑफ द जुडिशरी। बिफोर दैट वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दैट टाइप ऑफ कोर्ट्स, टाइप ऑफ जुडिशरी इन इंडिया, एंड देन आफ्टर व्हाट इज द कंपोजिशन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, 31 जजेज, 1 चीफ जस्टिस एंड 30 अदर जजेज अपॉइंटेड बाई द प्रेसिडेंट, एंड देन आफ्टर वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट दैट क्वालिफिकेशंस। ओके, व्हाट वॉज द क्वालिफिकेशंस, व्हाट इज द क्वालिफिकेशंस फॉर द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, term of office, the Chief Justice of India, the judges of the Supreme Court serve until they complete the age of 65 year of age, even though they are appointed by the President, their service cannot be terminated by him or her, but before his expiry time, the President, the Parliament can pass the impeachment through the majority, and before the expiry term, the judge of the Supreme Court can be removed from their post if they prove misbehavior or misuse of the power. Okay, so today our power is power and functions of the Supreme Court. Jurisdiction. The Supreme Court has three kinds of jurisdiction: original, appellate, and advisory. Original jurisdiction is referred to right of the Supreme Court to hear a case for the first time. It has the exclusive right to hear all cases that deal with dispute between states or between states and the union government. Okay, it also has original jurisdiction over the cases brought to the court by ordinary people regarding issues of importance to society at large. Means the case those directly come into the Supreme Court, means वो केस जो directly बिना कहीं पर उसके बारे में सुने, बिना किसी बारे में किसी और कोर्ट में उसके ऊपर बहस हुए से पहले भी अगर कोई केस directly Supreme Court में आती है तो Supreme Court उसे अपने original jurisdiction में सुनती है. Means we can say that through the original jurisdictions the authority of the Supreme Court to hear a case in the first instance directly, which is known as the original jurisdiction. मतलब वे सारी केसेस जो directly Supreme Court में आती हैं और Supreme Court उसे first instance में सुनती है, उसे हम बोलते हैं original jurisdictions. Okay, अब बात आती है कौन कौन सी केसेज आती हैं. So many cases, if you see that there are extend to the following cases: a dispute between the government of India and one or more state. Means एक side में अगर union government है और दूसरी साइड में एक या एक से अधिक स्टेट हैं, तो इस तरह के मामले, इस तरह के डिस्प्यूट कहाँ आते हैं? ओरिजिनल जुरिडिक्शन में आते हैं, और इसे सुप्रीम कोर्ट अपने ओरिजिनल जुरिडिक्शन के पावर में सुनती है. सेकंड, अ डिस्प्यूट बिटवीन टू और मोर स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज, मींस दो या दो से अधिक राज्यों के बीच का डिस्प्यूट भी सुप्रीम कोर्ट ही सुनती है. एंड ऑल्सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, मीन्स अकॉर्डिंग टू अवर Constitution, after the 42nd Amendment, 42nd Constitutional Amendment of 1976, the Supreme Court has been given the exclusive jurisdiction to determine the constitutional validity of the union laws. Such cases are decided by a majority of the full constitutional bench of 7 judges. Means constitutional cases also come into the Supreme Court into their original jurisdiction. Matter related to the fundamental rights, Supreme Court also has a special jurisdiction for the enforcement of fundamental right into their original jurisdiction. It can issue writs of habeas corpus, mandamus, prohibitions, quarantio and citerio for the protection of the fundamental rights. Okay, so in original jurisdictions, the Supreme Court hear the matter related to the dispute between one side union government, one side state government, or one side one state, other side more state. Matter related to the fundamental rights is also listened by the Supreme Court into their original jurisdictions. And one more important, not given in your book, matter related and the dispute in the connection with the election of the President and Vice President of India is also listened by the Supreme Court into their original jurisdictions. So this is the very important points for the original jurisdiction. I hope that you all are able to understand which type of cases come into the original jurisdiction. Now, second are given that appellate jurisdiction. Appellate jurisdiction, the Supreme Court is the highest court of appeal. Okay, the Supreme Court is the highest court of appeal, means it hear case
इट हियर केसेस विच कम थ्रू अपील अगेंस्ट द डिसीजन ऑफ द लोअर कोर्ट, मतलब जो लोअर कोर्ट के डिसीजन के अगेंस्ट जो हियरिंग होती है उसके लिए हमारी सुप्रीम कोर्ट में अपील की जाती है, और इसे हम बोलते हैं अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन। मतलब इफ़ अ पार्टी नॉट सेटिस्फाइड टू द डिसीजन ऑफ द हाई कोर्ट और एनी अदर कोर्ट, एनी अदर सबॉर्डिनेट कोर्ट, देन द पर्सन कैन फ्रीली कम टू द सुप्रीम कोर्ट एंड कैन अपील, एंड आफ्टर द अपील द सुप्रीम कोर्ट अगेन लिसन द केसेस अगेंस्ट द डिसीजन ऑफ द लोअर कोर्ट। ओके, द सुप्रीम कोर्ट इज द हाइएस्ट कोर्ट ऑफ अपील, इट मीन्स इट हियर केसेज विच कम थ्रू अपील, विच कम थ्रू अपील, आई होप दैट यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड। मतलब वो केस जो अपील के थ्रू आती हैं किसके डिसीजन के अगेंस्ट, लोअर कोर्ट के डिसीजन के सुप्रीम। सो इट इज लिसन बाय द सुप्रीम कोर्ट इन टू देयर अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन। ओके, सो मेनी केसेज इज नॉट गिवन इन योर बुक, बट लाइक दैट इफ द कॉन्स्टिट्यूशनल केसेज आर्टिकल 132 to 135 deal with ordinary power of the Supreme Court to hear appeals under the creation conditions. Okay, so substantial question of law as the important interpretation of the constitutions is also appealed into the Supreme Court. Civil matters related to matter of the civil, it also listened by the Supreme Court into their appellate jurisdiction. Criminal cases also come into the Supreme Court by the High Court. Okay, so these all are the important केस दो आर रिलेशन बाय द सुप्रीम कोर्ट इन टू देयर अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन। आई होप दैट अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड। अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन मीन्स द केस विच कम थ्रू अपील अगेंस्ट द डिसीजन ऑफ द लोअर कोर्ट इज नोन एज द अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन। ओके, आफ्टर दैट एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन। एडवाइजरी नाम से ही लग रहा है, एडवाइज लेना। एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन में सुप्रीम कोर्ट और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 143 में एक विशेष पावर दिया गया है। अंडर आर्टिकल 143 द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया में सिक सुप्रीम कोर्ट्स ओपिनियन और एडवाइस ऑन ए क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट विच इज ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस। क्या कर सकता है प्रेसिडेंट, भारत का राष्ट्रपति, एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन के थ्रू सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकता है किसी भी पब्लिक इंपॉर्टेंस में। मींस आपकी अगर बुक में लिखा है तो देखा जाए, एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन मींस टू एडवाइस द प्रेसिडेंट और इंटरप्रेट लॉज फॉर हिम और हर, अ बिल पास बाय पार्लियामेंट और अ स्टेट लेजिस्लेचर मे बी रेफर्ड टू द सुप्रीम कोर्ट बाय द प्रेसिडेंट बिफोर साइनिंग। यस, कह रहा है कि वो सारे बिल जो पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर पास करता है, वो सारे के सारे बिल तभी लॉ बनेंगे जब प्रेसिडेंट उस पर साइन करता है। लेकिन प्रेसिडेंट को अगर कोई डाउट है उस लॉ से रिलेटेड, क्योंकि प्रेसिडेंट इज आल्सो द गार्जियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, सुप्रीम कोर्ट इज आल्सो द गार्जियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकता है और तभी वो उस पर साइन कर सकता है। बट एक कंडीशन होती है, क्या होती है, सुप्रीम कोर्ट इज नॉट बाइंड द ओपिनियन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इज नॉट बाइंडिंग ऑन द प्रेसिडेंट एज इट इज नॉट अ जुडिशियल डिसीजन। ओके, एडवाइस तो ले सकता है किसी भी क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट पर जो पब्लिक इंपॉर्टेंस के लिए इंपॉर्टेंट हो, बट द ओपिनियन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इज नॉट बाइंडिंग ऑन द प्रेसिडेंट एज इट इज नॉट अ जुडिशियल डिसीजन। इट मस्ट बी नोटेड दैट द सुप्रीम कोर्ट इज ऑल्सो नॉट बाउंड टू गिव इट्स एडवाइजरी ओपिनियन वेन अ रेफरेंस इज मेड टू इट बाई द प्रेसिडेंट। मीन्स प्रेसिडेंट, सुप्रीम कोर्ट जो डिसीजन देती है प्रेसिडेंट को, ये प्रेसिडेंट माने या ना माने इसके ऊपर डिपेंड करता है। और सुप्रीम कोर्ट आल्सो नॉट बाइंड टू गिव द इट्स एडवाइजरी ओपिनियन टू द प्रेसिडेंट। और सुप्रीम कोर्ट भी बाउंडेड नहीं है कि वो अपना ओपिनियन, अपना एडवाइजरी ओपिनियन वो प्रेसिडेंट को दे। मतलब हम कह सकते हैं नॉर्मली एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन एक पावर है जो सुप्रीम कोर्ट के पास है। इसको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 143 में से लिखा गया है, थ्रू दिस आर्टिकल द प्रेसिडेंट मे सीक सुप्रीम कोर्ट्स ओपिनियन और एडवाइस ऑन ए क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट विच ऑफ ए पब्लिक इंपॉर्टेंस, बट द ओपिनियन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इज नॉट बाइंडिंग ऑन द प्रेसिडेंट। ओके, एज इट इज नॉट अ जुडिशियल डिसीजन। ओके, इट इज मस्ट बी नोटेड दैट सुप्रीम कोर्ट इज ऑल्सो नॉट बाउंड टू गिव इट्स एडवाइजरी ओपिनियन। सो लेट अस सी डियर स्टूडेंट, एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन में प्रेसिडेंट क्या करता है, सुप्रीम कोर्ट से किसी क्वेश्चन ऑफ लॉ, किसी पब्लिक इंपॉर्टेंट से
रिलेटेड क्वेश्चंस या फैक्ट के ऊपर वो ओपिनियन लेता है. सुप्रीम कोर्ट उस पर बाउंड नहीं है कि वो उसको एडवाइस दे, और प्रेसिडेंट को अगर एडवाइस देती भी है सुप्रीम कोर्ट तो प्रेसिडेंट भी बाउंड नहीं है कि उसको एडवाइस को माने ही. ओके, सो दिस इज नोन एज द एडवाइजरी जुरिडिक्शन. आफ्टर दैट जुडिशियल रिव्यू, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. जुडिशियल रिव्यू मतलब क्या होता है? जुडिशियल रिव्यू थ्रू दिस पावर द सुप्रीम कोर्ट टू एग्जामिन लॉ 2000 पास्ड बाय द लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स ऑफ द सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट, वेदर दीज आर इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन और नॉट. इफ द कोर्ट इज फाइंड अ लॉ आर एन ऑर्डर ऑफ द एग्जीक्यूटिव इज अगेंस्ट द प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, इट कैन डिक्लेयर इट नल और वॉइड. मतलब जुडिशियल रिव्यू भी सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत ही विशेष पावर है. इस पावर के थ्रू सुप्रीम कोर्ट एग्जामिन करती है कि जो हमारी पार्लियामेंट है जो लॉ को पास कर रही है, जो उसको वो एग्जामिन करती है कि ये लॉ अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है कि नहीं है. अगर नहीं है तो उसे वो क्या डिक्लेयर कर देती है? नल एंड वॉइड. प्रभाव में लाने से पहले ही उसको स्टॉप कर देती है, उस पर रोक लगा देती है. मतलब जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या होता है? सिंपल सी बात है, जुडिशियल रिव्यू इज द पावर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. वॉट पावर? टू एग्जामिन लॉज, टू एग्जामिन लॉज पास्ड बाई द लेजिस्लेचर एंड द एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स ऑफ द सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट. जो भी एग्जामिन करती है वो किसके एग्जामिन करती है? लॉ का, जो लेजिस्लेचर पास करती है, और साथ ही साथ एग्जीक्यूटिव बॉडी सेंट्रल और गवर्नमेंट जो ऑर्डर देते हैं उनको भी वो चेक करती है कि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन है या नहीं है. इफ़ द लॉ नॉट अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन द सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर नल और वॉइड. ओके, आई होप दैट यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड. नाउ सुप्रीम कोर्ट एज अ कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, वॉट इज दिस? सुप्रीम कोर्ट इज अ कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, इट्स जजमेंट आर रिकॉर्डेड. इसका मतलब क्या है? द जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट रिकॉर्डेड फॉर द फ्यूचर रेफरेंस. ओके, द जजमेंट आर रिकॉर्डेड फॉर द एविडेंस, टेस्टिमोनी भी कह सकते हैं. फ्यूचर में अगर उस तरह के सिमिलर केस आती हैं तो अगर जजमेंट क्या करती है सुप्रीम कोर्ट? रिकॉर्ड करके रखती है ताकि फ्यूचर में अगर सेम इस तरह का क्राइम आता है तो सेम जजमेंट दिया जा सके. These are used as a precedents. The High Court and other courts are bound to give similar decision in a similar case. Yes, Supreme Court के जो judgment होते हैं वो record करके रखे जाते हैं ताकि in case future में अगर High Court या subordinate court में same case या similar case कोई आता है तो same decision भी High Court और subordinate court दे सकें. They are not be questioned when they are produced before any court. Means Supreme Court is also known as the court of record. What is this? The main purpose of the record, the cases, the judgments are recorded by the Supreme Court for the future reference. If the same case has come, then similar decision again given by the subordinate court, it is known as the court of record. In a court of record, a court reporter keeps a record of the proceedings. This written recorded is preserved for future रेफरेंस. आई होप दैट यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड. सारी जजमेंट जो भी सुप्रीम कोर्ट देती है वो सारे के सारे फ्यूचर रेफरेंस के लिए रिकॉर्ड करके रखे जाते हैं ताकि फ्यूचर में उस तरह की अगर कोई केस आती है तो उसे हम दोबारा उसी के सिमिलर डिसीजन दे सकें. आफ्टर दैट इशूंग ऑफ रिट्स, डियर स्टूडेंट्स, इशू ऑफ रिट्स, द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इज ऑल्सो एम्पावर्ड टू इशू रिट्स. अ रिट इज अ फॉर्मल रिटन ऑर्डर इशूड बाई अ कोर्ट टू एक्ट और एब्सटेन फ्रॉम एक्टिंग इन अ पर्टिकुलर वे. देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ रिट, नॉर्मली 5 टाइप्स ऑफ रिट होती हैं, बट इन योर बुक्स 2 टाइप्स ऑफ रिट्स ओनली गिवन हेयर, हैबियस कॉर्पस एंड मंडेनम्स. ओके, हैबियस कॉर्पस रिट क्या होता है? फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए, एक पर्सन को सुप्रीम कोर्ट प्रोटेक्ट करने के लिए इस रिट को इशू करती है, रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस. क्या होता है इस रिट में? एक्चुअली थ्रू दिस रिट पहले तो ये आप समझ लीजिएगा कि हैबियस कॉर्पस का लैटिन मीन्स होता है, मीन्स दैट यू हैव द बॉडी. हैबियस कॉर्पस मीन्स इन लैटिन वर्ड means that you have the body. Habeas corpus is a writ through which a person can seek relief from unlawful detentions, okay, of himself or another person. This is an order to a person or official who detains a person without court's order directing him to produce the detainee in the court and explain why he has been detained. If the case is insufficient, the detained person is released immediately.
ठीक है, मतलब हम कह सकते हैं रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस जो होता है फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्शन के लिए हमारी कोर्ट इशू करती है, और उस बॉडी को प्रेजेंट किया जाता है जो गिल्टी किया रहता है, और उसको डिटेंशन अगर इलीगल है तो उसे क्या कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है, रिलीज कर दिया जाता है, और अगर उसके ऊपर लगाए गए आरोप सही पाए गए तो उसे आगे कार्रवाई की जाएगी, उसके ऊपर उसके अगेंस्ट फैसला दिया जाएगा। रिट ऑफ मंडनम्स, रिट ऑफ मंडम्स, मंडम्स मीन्स वी कमांड, मंडम्स का मतलब क्या होता है, वी कमांड। मंडम्स इज अ जुडिशियल रेमेडी, हम कह सकते हैं मंडम्स इज अ जुडिशियल रेमेडी विच इज इन द फॉर्म ऑफ एन ऑर्डर फ्रॉम अ सुपीरियर कोर्ट टू एनी गवर्नमेंट सबॉर्डिनेट कोर्ट और एनी गवर्नमेंट कॉरपोरेशन और पब्लिक अथॉरिटी टू परफॉर्म देयर ड्यूटीज और फॉर बियरर फ्रॉम डूइंग सम स्पेसिफिक एक्ट। मीन्स दिस रिट इज अ फील्ड बिफोर द कोर्ट व्हेन द लीगल राइट ऑफ अ पर्सन इज वायलेटेड, इट कैन ओनली बी इशूड अगेंस्ट अ पब्लिक अथॉरिटी और अ पर्सन होल्डिंग अ पब्लिक ऑफिसेस। यस, जो गवर्नमेंट सर्विसेज में हैं, गवर्नमेंट ऑफिस में काम करते हैं, उनके लिए ये इशू होती है। इट इज issued when the person holding public office has failed to perform his or her duty, ये उस इंसान के लिए होती है जो public officers government job में है लेकिन अपनी duty को perform नहीं करता है। Then after a mandamus, therefore commands a public, we command, इसका मतलब ये होता है क्या, we command, हम आदेश करते हैं क्या, mandamus therefore commands a public authority or officers to do his or her public duty, क्या करना है, इसके थ्रू आप अपनी पब्लिक ड्यूटी को करना स्टार्ट करिए। द लीगल डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट आर द फाइनल एंड बाइंडिंग ऑन ऑल द कोर्ट्स इन इंडिया, इट इज़ द फाइनल अथॉरिटी ऑन द इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एंड इंडियाज इंडियन लॉज, द हेल्प टू सिक्योर यूनिफॉर्म जुडिशियल प्रैक्टिस थ्रू आउट द कंट्री, दे ओनली एक्सपेक्शन टू दिस ऑल एम्बर्सिंग पावर इज एनी लॉ रिलेटिंग टू द आर्म फोर्सेज। यस, द सुप्रीम कोर्ट डिसीजन इज द फाइनल डिसीजन, क्या कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन क्या होता है, फाइनल डिसीजन होता है, इसके द्वारा दिए गए डिसीजन सभी कोर्ट को मानना पड़ता है, ऑल कोर्ट्स इन इंडिया, द अथॉरिटी सुप्रीम कोर्ट को ये भी अथॉरिटी है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन की व्याख्या इंटरप्रिटेशन कर सकती है, कोई भी तरह का डिस्प्यूट स्टेट और सेंट्रल का हो तो वो इसको देख सकती है, तो सो द सुप्रीम कोर्ट इज ऑल्सो नोन एज द अपेक्स कोर्ट ऑफ इंडिया। सो डियर स्टूडेंट्स, टूडे आई होप दैट फाइनली सुप्रीम कोर्ट फिनिश्ड, आफ्टर दैट ओनली वन टॉपिक इज लेफ्ट, the high court, in high court normally function, qualification, terms of office, and then after subordinate courts, then tomorrow we can discuss about that high court and subordinate court. Thank you.